हेलो फ्रेंड, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ मैकेनिकल पेंसिल 0.7 पॉइंट्स की। ये है हाउजर की चेकर्स। देखिए, न्यू डिज़ाइन है बिल्कुल। 5 अलग अलग डिज़ाइन में है, ट्रांसपेरेंट बॉडी में है, डिफरेंट डिज़ाइन के साथ। बिल्ड क्वालिटी इसकी बहुत ही अच्छी है और स्मूथ मैकेनिज़्म है। 0.7 पॉइंट की है। स्मूथ मैकेनिज़्म है। स्लीक बॉडी। इंडिविजुअल पैक है। और ये है फ्लेयर मूव की 0.7। इसमें भी 5 अलग अलग डिज़ाइन कलर हैं। देखिए इसके डिज़ाइन कितने शानदार है। ये डुअल कलर में डिज़ाइन है इसके। 5 अलग अलग कलर्स के है। इसके साथ में लीड बॉक्स भी है और ये भी स्लिम बॉडी है, मैट फिनिश है, डुअल कलर में डिज़ाइन है। इसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छी है। 0.7 पॉइंट की है। फ्लेयर की मूव। ये लीड बॉक्स के साथ आती है। तो दोनों में से कौन सी आपको ज़्यादा अच्छी लगी, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और वीडियो अच्छे लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। थैंक यू।